हेलो दोस्त, आपका सवाल रहता है कि टाइपिंग टेस्ट रिस्पॉन्स शीट कब आएगी या टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट कब आएगा, पास फेल कब बचेगा। तो अफवाहों से थोड़ा बचिए। आपको रेलवे अच्छा काम करके दे रहा है। मैनुअल जांच होगा आपकी कॉपी की, क्योंकि आपने CBTST दिया है। CBTST यानी कंप्यूटर में टाइपिंग टेस्ट दिया है। रेलवे कंप्यूटर से आपका डाटा प्रिंट आउट लेगा और उसको मैनुअल जांच करेगा, फिर आपका रिजल्ट देगा, इसलिए टाइम लग रहा है। अफवाह पहले था या अफवाह बाद में है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। आप अगर समझ पा रहे हैं तो समझ लीजिए, लेकिन इशू ये है कि आपका रिजल्ट लेवल वाइज आ रहा है और उसके कारण से टाइम लग रहा है। लेकिन अब तो नया चीज़ आ गया है कि कंप्यूटर से प्रिंट आउट निकल के मैनुअल जांच करने के कारण से रिस्पॉन्स शीट में आपका टाइम लग रहा है। हालांकि कल हम लोग इस पे बारे में डिस्कस कर रखे हैं, लेकिन एक्चुअल ऐसा अच्छा काम ये है कि मैनुअल कैसे जांच होगा, इस पे सवाल है। मैनुअल जांच होगा, दुनिया में हमने सुनते आया था या रेलवे में भी सुनता था कि आपकी एग्ज़ाम हार्ड भी होती थी, यानी आंसर शीट पे भी होती थी, तो OMR शीट बनता था और OMR शीट में ऑप्शन A B C D को हमें कलर करना होता था। लेकिन उस OMR शीट को भी मानव नहीं जांच करते थे, कंप्यूटर जांच करते थे, क्योंकि शीट को भी लगाया जाता था स्कैन करने के लिए, स्कैन के बाद रिजल्ट निकलता था। इस बार उल्टा हो रहा है, OMR नहीं CMR निकल रहा है, कंप्यूटर से मैनुअल रिस्पॉन्स निकल रहा है। CMR मतलब समझ सकते हैं, नया नाम है, कोई टेक्निकल नाम तो है नहीं। कंप्यूटर से मैनुअल रिस्पॉन्स निकल रहा है आपका, यानी कंडीशन रिवर्स हो रही है, और रिवर्स हो रही है तो टाइम तो लगेगा ही। ऐसा ही है, रेलवे कह रहा है, इस पे अफवाह पे नहीं चाहिए। तो चलिए देखिए, ऑफिशियल देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इधर उधर की बातें करने से अच्छा है कि रेलवे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे पे ही चले। तो दो तीन चार चीज़ें आई है, अच्छा अच्छा अपडेट आया है, उसके बारे में बात कर लेंगे। पहला है कि अगर कोई आपको बहकावे में देता है तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, बिल्कुल ऐसा नहीं करना चाहिए। एक सब स्टूडेंट को अपने लिमिट में रहना चाहिए और कोई ऐसा आंदोलन वगैरह या रेलवे संपत्ति को नुकसान नहीं करना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, रेलवे का कहना सही है। दूसरी चीज़ है, अफवाहों से बचिए। यह टाइपिंग टेस्ट की मात्र लेवल 2 और 3 के हुई है, जिसमें 1 लाख से ज़्यादा उत्तर पुस्तिका कि मानवीय जांच तरीके से की जा रही है। कम से कम ध्यान तो दे दें, मानवीय जांच की ज़रूरत ही क्यों पड़ी जब CBTST हुई है, कंप्यूटर टेस्ट हुआ है। और कंप्यूटर में मिली सेकंड आप जानते हैं, मिली सेकंड में एक रिस्पॉन्स शीट का रिजल्ट आ सकता है। ऐसा नहीं है कि प्रोग्रामिंग नहीं है, सब कुछ है, लेकिन मानवीय जांच की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि इसलिए कि जब CMR निकालना है, कंप्यूटर में आपने जो टाइप किया है उसका रेलवे पहले प्रिंट आउट निकालेगा और प्रिंट आउट निकाल के उसे किसी व्यक्ति को देगा, टीचर को देगा, और वो टीचर उसमें से जांच करेंगे पुराने वाले जो ओरिजिनल टेस्ट क्या था और कैंडिडेट ने रिस्पॉन्स किया है वो क्या था। अब उसमें कौन गारंटी लेगा कि कितना सही है, कितना गलत है और कितना चेक हुआ? और एक आदमी एक दिन में 10 सीट चेक करेगा, 100 करेगा, या कितना करेगा? हो सकता है 2-3 साल लग जाए आपको चेक करने में मानव द्वारा, या हो सकता है बहुत सारे लोगों को लगा दिया जाए और जल्दी किया जाए। तो इस पे तो मुझे कन्फ्यूज है, इस सच्चाई पे मुझे भी फैक्ट नहीं है कि ये सच्चाई कितना रियल है। उसके बाद अगला आपका है सच्चाई, कि कुछ लोगों का कहना है कि सभी लेवल का परिणाम एक साथ आता तो कैंडिडेट सभी अभ्यर्थियों को बेनिफिट होता। तो देखिए, ऐसा कुछ नहीं कर सकते, यहाँ पे रेलवे का कहना सही है, लेकिन इसका इशू ये है कि इससे लग रहा है टाइम। लेवल वाइज रिजल्ट आने से लग रहा है टाइम, क्योंकि पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर प्रोसेस, इसमें बहुत लगेगा टाइम। और जिसी के कारण से अगला क्वेश्चन इसी पे है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि भर्ती प्रक्रिया 2024 तक जाएगी, तो रेलवे कह रहा है 23 तक होती। गलती से कोई लोग इसको 2025 लिखता तो रेलवे कहता कि 2024 में हो जाता। गलती से कोई कहता कि 2026 में ये पूरा होता तो रेलवे कहता कि 2025 में हम कंप्लीट कर लेते। अगर आपने गलती से 2027 कह देते तो रेलवे कहता 2026 तक कर देते। यानी लॉजिक है, सिंपल सी बात है। ये डेट लिखने की ज़रूरत, वर्ष लिखने की ज़रूरत नहीं थी, सीधा बोलते कि भाई हम भर्ती प्रक्रिया के
कर देंगे, इतने डेट तक कर देंगे, 15/5/2022 तक कर देंगे, 23 तक कर देंगे, 24 तक कर देंगे। और यहाँ तो लिख रहा है कि हम पूर्ण करने के लिए प्रयासरत है। हम पूर्ण कर सकते हैं या नहीं कर सकते वो भी नहीं है, प्रयासरत है। तो चलिए, अच्छी बात है, रेलवे का प्रोसेस फास्ट चल रहा है, और फास्ट में भी सुपर फास्ट है। जब आपकी जांच मैनुअल होगी और आपकी प्रिंट आउट लिया जाएगा OMR सीट का, आपने जो रिस्पॉन्स सीट है उसको, अब OMR तो रहा नहीं, अब तो CMR होगा, कंप्यूटर से मैनुअल रिस्पॉन्स। थैंक यू, धन्यवाद।